तो सोचो जरा, एक आदमी था, नाम था चार्ल्स ऑरबोन। 1922 में इसको हल्की सी चोट लगी और उसी दिन से हिचकी चालू। अब आप सोच रहे होंगे 2-4 दिन में बंद हो जाएगी, लेकिन नहीं भाई साहब की हिचकी 68 साल तक बिना रुके चलती रही। शादी हुई, बच्चे हुए, जिंदगी बदल गई, पर हिचकी नहीं। आखिरी 1990 में जाकर ये रुकी। सोचो, आधी जिंदगी हिचकी के साथ। कमाल है ना ये फैक्ट। वीडियो अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।